ठंडी से बचने के लिए बिल्ली पूरे शरीर पर ऊनी कपड़े पहन लेती है, पर उसके बालों की गर्मी से ऊन जल जाता है। बिल्ली आग के पास बैठ जाती है ताकि खुद को गर्म कर सके, पर बिल्ली की म्याऊं से आग भी डरकर बुझ जाती है। गुस्से से बिल्ली की आंखें लाल हो उठती हैं। यह देख उसकी चिड़िया दोस्त आसमान से सूरज का छोटा टुकड़ा अपनी चोंच में दबाकर ले आती है। अब बिल्ली मजे से सूरज की रोशनी में गर्मी पाती है, पर चिड़िया रो रही है क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है।